देखिए रिक कोई मिल गई हिरन। ग्रीन वाली वो जो है ना, ये हिरन था भी यहाँ पर, कोई जानवर था भी यहाँ पर। ये घोंसला है किसी का? क्या चीज? ये पानी का टैंक है, ये पानी घर जा रहा गाँव, ये पानी गाँव जा ऐसी जगह पाए जाते हैं जानवर। रहा। हाँ कुछ है क्या? होगा कुछ, ज़्यादा अंदर मत जाइए, अभी कराइए ताज़ा ताज़ा खाना खा